मैं तुम सभी को मेरा मकड़ी का जाल में फंसा लूंगा क्योंकि तुम्हारे पापा ने हमारे बच्चे को ले गया। अरे बाबा मकड़ी, ये ले तेरा बच्चे और मेरा बच्चे को छोड़ दे। चल बेटा जल्दी से घर चलते हैं। अरे मकड़ी, मेरा बच्चे को भी छोड़ दे, ये ले तेरा बच्चे। चल बेटा जल्दी से घर चलते हैं। अरे मकड़ी, मैं तुम्हें तुम्हारे बच्चे को देने आया हूँ, मुझे मेरा बच्चे वापस कर दो। पहले मेरा बच्चे वापस करो। हाँ हाँ अभी करता हूँ, ये लो तुम्हारे बच्चे। ये ले पतलू तेरा बच्चा। प्लीज दोस्तों, इस गरीब माँ के लिए वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।